easy go. सो व्हाट्स अप गाइस, आप सभी का वेलकम करता हूँ मैं गेमिंग विद यो गाइस के चैनल में। सो गाइस, यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं अपना अमेज़न की तरफ से एक ऑर्डर आ चुका है। जो अपन ने क्यूब मंगाया था यार, वो ऑर्डर आ चुका है। सो गाइस यार, आपसे मैं बता दूं कि यार ये क्यूब की कीमत 900 रुपये है, पर यार ये ऑफर में तो मात्र 200 रुपये में यह क्यूब आ रहा है। तो आप सभी भी यह क्यूब को मंगा लीजिए फटाफट। डिस्क्रिप्शन में इस जो लिंक है अमेजोन से मंगाने वाली, जिससे आप ये हम क्यूब को खरीद सकते हैं ऑनलाइन पे। तो वहाँ जाके फटाफट यार इस क्यूब को खरीदिए, क्योंकि यार ये बहुत सस्ता और अच्छा क्यूब भी है। बहुत ही बेहतरीन, मैं इसको चला के देख चुका हूँ, बहुत ही अच्छा क्यूब है। सो गाइस यार, बिना कुछ खर्चे हुए डायरेक्ट अपन आगे बढ़ते हैं कि इस क्यूब का अनबॉक्सिंग करते हैं अपन। ये अनबॉक्सिंग का मेरा पहला वीडियो, वैसे मैं अनबॉक्सिंग के लिए क्यूब का गेमिंग के वीडियो बनाता हूँ। अनबॉक्सिंग का मुझे वीडियोस करेगा कि मैं क्यूब के वीडियो बनाता तो उनकी अनबॉक्सिंग भी तो करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे देखने का मिलता है यार अपने को एक अमेज़ॉन की पैकिंग फुल्ली कंप्लीट। बहुत गुड पैकिंग होती है यार, अमेज़ॉन की बहुत अच्छी रहती है पैकिंग्स। और इसको रखते हैं साइड में, हटाते हैं यार ये बेहतरीन चीज़ें। और ये है इसका बिल पेपर। यार ये आप सभी देख सकते हैं, ये बिल पेपर है यार, चाहे तो आप इसको संभाल के रखें, कभी इमरजेंसी पड़े। पहले पेपर में तो कुछ नहीं है, अमेज़ॉन के बिल पेपर हैं। यह भी कोड अमाउंट ड्यू टू 178 रुपीज़ का है, देख सकते हैं गाइस, ओनली 178। सो अब इसको कट करते हैं यार, चलो देखते हैं यार। ये सही अनबॉक्स नहीं से सिंपली कट कर लेते हैं। तो गाइस ये देख सकते हैं इसकी कटिंग, और ये तो इस पेपर्स को साइड में और देख सकते हैं। यो फ्रेंड्स यार, ये देखिए यार इसकी पैकिंग यार, मतलब आप खुद हैरान हो सकते हैं। देखो यार, इसको कैसा भी फेंको, फुल्ली पैक, एकदम गुड पैकिंग है यार इसकी। इस पन्नी को भी कट करते हैं। ये पॉलीथीन तो आपको सभी में दी जाएगी यार। चलो इसको बजाते हैं, बूम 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 बूम, बजा इसको। बहुत बढ़िया पैकिंग तो है, पर इसका क्यों मुझे कुछ अजीब नहीं लगा। पहले अपन ये ऊपर की पॉलीथीन निकाल देते हैं। तो गाइस ये देखिए अपना क्यूब। ओह वाह गाइस, पूरी अमेज़न की यार, देख सकते हैं क्या पॉलीथीन में एकदम पैक करके दिया है यार इसको। तो ये अमेज़न की पॉलीथीन में इसको ही रख देते हैं, और इनको भी रखते हैं साइड में। तो अब फाइनली अपन अनबॉक्स करते हैं। अनबॉक्सिंग तो पूरी हो चुकी है, फिर इसको रैपर हटा देते हैं। और सीजर को भी रखते हैं साइड में, और इसको फाटे टियर करते हैं। और ये हुआ टियर। ओहो ओ गाइस, थोड़ी सी रैपिंग बहुत खूब है, पर ये देखिए गाइस, ध्यान से देखेंगे तो ये थोड़ा लुब्रिकेट लगा हुआ है गाइस। ये पिछले वाले जैसे क्यूब नहीं दिख रहा है, क्योंकि पहले का जो क्यूब था वो पूरे बॉक्स में सब पैक आया था। ये थोड़ा अलग क्यूब दिख रहा है। तो गाइस अब यार इस क्यूब को भी अपन चला के देखते हैं थोड़ा सा। पर गाइस यार ये वाला क्यूब मेरे को बहुत अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि मेरा जो क्यूब है वो बहुत ही बेस्ट है। तो ये क्यूब तो इतना बेस्ट नहीं लगा है, क्या मालूम इसमें कुछ खामियां हो। मैं अपन इसको ओपन करके भी देखेंगे गाइस कि इसमें कुछ और दूसरा वाला अपन है लगता है। तो कोई ना फ्रेंड्स, यार बहुत बेस्ट है यार अपन क्यूब। इसकी पकड़ और जो रैपर लगा वो बहुत बेस्ट है यार।
सो गाइस ये वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको QBI इन सब की कुछ नई वीडियो में बताऊंगा तो आप मुझे पहले सपोर्ट भी करिए, तो मैं आपको नए नए अनबॉक्सिंग और गिव अवे भी कर सकता हूँ। क्योंकि आपने अगर मुझे सपोर्ट किया तो आपके लिए गिव अवे, मोबाइल क्यूब सबकी गिव अवे कर सकता हूँ मैं। सो भाई गाइस आज के लिए इतना ही, और इस क्यूब का नेम भी बता देता हूँ, QI थंडर क्लैप। ये इसका नेम किसी पे रैपर पे लिखा है। इसका रैपर, इसका नेम मैंने इस पे तो इसका नेम नहीं लिखा, इसका नेम जरूर लिखा तो होगा गाइस। तो इस पेपर को ओपन करके देखते इसका नेम दिया हुआ कुछ गलत ना दे दिया। तो गाइस सबको छोड़ते हुए चलो चलते हैं, आपका क्यूब हो चुका है अनबॉक्स। अपन मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। बाय बाय, टाटा।